फ्रेंड अभी हम मिंदल माता के दर्शन करके वापस आ रहे हैं। तो मेरे पीछे का जो रोड आप देख रहे हो वो मनाली के लिए जा रहा है। तो अभी हमने डिसाइड किया कि हम बाया मनाली जाएंगे। मनाली यहाँ से 250-300 किलोमीटर होगा अराउंड। तो टारगेट यही रहेगा कि शाम तक वहाँ पे पहुँचे और वहीं पे स्टे करेंगे, देन आगे जम्मू के लिए निकलेंगे। फ्रेंड अभी हमने कोई 30 किलोमीटर का ट्रैक कवर किया है। तो रास्ते में ये एक मोड़ावीर का मंदिर है। तो वहाँ के लोगों ने हमारे से रिक्वेस्ट की कि ब्रेकफास्ट करके आगे जाएं। तो ये देखिए यहाँ पे ब्रेकफास्ट वगैरह चल रहा है हिमाचली ट्रेडिशनली तरीके से। कम ऑन। ये देखिए ऊपर पहाड़ों में काफ़ी बर्फ़ वगैरह पड़ी हुई है। तो धूप की वजह से मतलब काफ़ी ज़्यादा पानी ये बह रहा है। यहाँ के लोकल्स इनको नाला वगैरह बोलते हैं। तो बाकी ज़्यादा ऑफ रोडिंग तो नहीं है, बट 2-3 ये नाले आते हैं इनको क्रॉस करके। तो बस फ्रेंड इसी नाले की मैंने बात की थी पहले आपसे। आधा तो हमने क्लियर कर ही लिया है, बट आगे जेसीबी लगी हुई है। ये ऊपर आप देख रहे हैं ग्लेशियर है। ये बर्फ़ के गोले आपको दिखा देता हूँ। ये सबसे यहाँ पे ज़्यादा रिस्क है, बाकी तो ऑलमोस्ट ठीक ही है रोड। बहुत ही मुश्किल है ये। फ्रेंड हमने ये पूरा कवर कर ही लिया है बड़ी मुश्किल से। मैं आपको पीछे दिखा दूँ, जितनी भी बाइक गाड़ी वगैरह कुछ भी है वो सारी अभी पीछे लगी हुई है, कोई भी आगे नहीं आ रहा है इतना डेंजरस है। आगे के व्यूज़ में आपको दिखाता हूँ। ये सामने आप देख रहे हैं ये सारा का सारा ग्लेशियर ही है। ये देखिए कुछ फॉरनर्स कमान ये अभी तो आप अंदाज़ा लगा ही सकते हो।
नवजोत।